दोस्तों अगर आपका फ़ोन पुराना हो गया है और आपके फ़ोन की स्पीकर से जो आवाज़ है वो आना कम हो गया है या फिर एकदम आवाज़ ही नहीं आ रहा है, तो कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं, कैसे अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको 101% वर्किंग तरीका बताने वाला हूँ। ठीक है, इसके लिए दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस दो ट्रिक अपने मोबाइल में अप्लाई करना है, एक सेटिंग करना है और एक ट्रिक लगाना है। ये दो चीज़ें अगर आप अपने मोबाइल के अंदर कर लेते हैं तो आपका फ़ोन चाहे कितना भी पुराना क्यों हो जाए, आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर से एकदम डीजे जैसा आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। सही सुना दोस्तों आपने, एकदम फ़ोन का जो स्पीकर है ये नया हो जाएगा, एकदम डीजे जैसा बजने लगेगा। तो अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की जो आवाज़ है इसे कई गुना बढ़ाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल में जो स्पीकर की आवाज़ है इसे कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है ये बहुत ही कम आवाज़ दे रहा है या फिर आवाज़ ही नहीं दे रहा है, आप फुल वॉल्यूम कर देते हो फिर भी एकदम ना के बराबर आवाज़ आ रहा है, तो ये वीडियो देखकर आप अपने फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या करना होगा चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। दो ट्रिक आपको अप्लाई करना है, तो वीडियो को एंड तक देखना। ये नहीं कि एक ट्रिक लगा लूं दूसरा ट्रिक ना लगाऊं, ये चीज गलती आप जो है मत करना। ठीक है, वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल में आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। ठीक है, सेटिंग से आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की जो आवाज़ है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले अपने मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एडिशनल सेटिंग। अब कई फ़ोन में एडिशनल सेटिंग नहीं होता है, सिस्टम सेटिंग होगा या फिर एडवांस सेटिंग होगा। ठीक है, तो आपको चेक कर लेना है आपके फ़ोन में कैसा है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। इसे ओपन करेंगे तो इसमें आपको एक एक्सेसिबिलिटी नाम का सेटिंग देखने को मिलेगा। ठीक है, अब कई फ़ोन में ये जो एक्सेसिबिलिटी सेटिंग है ये बाहर ही मिल जाता है। ठीक है, तो आपको चेक कर लेना आपके फ़ोन में कहाँ पर है। तो कुल मिलाकर आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग को ओपन करना होगा। अब इसमें आएंगे तो यहाँ पर हियरिंग वाला एक सेटिंग दिया है, तो हियरिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर सबसे ऊपर ही दोस्तों एक ऐसा सेटिंग दिया है जिसे अगर आप ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन का जो आवाज़ है ये कई गुना ज़्यादा जो है बढ़ जाता है। ठीक है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो, और बाय डिफ़ॉल्ट सबके मोबाइल फ़ोन में ये जो सेटिंग है ये बंद होता है, तो इसे आपको बंद करके नहीं रखना है, इसे आपको यहाँ से टर्न ऑन कर देना है। इसे ऑन करते ही आपके फ़ोन का जो स्पीकर है ये पूरी तरह से ठीक हो जाएगा और एकदम तेज़ आवाज़ देने लगेगा। लेकिन इन केस मान लीजिए इसे आपने ऑन कर दिया फिर भी स्पीकर से जो आवाज़ है वो स्लो आ रहा है, तो ऐसे केस में आप क्या करेंगे, तो ऐसे केस में दोस्तों आपको दूसरे नंबर का ट्रिक अपने मोबाइल में अप्लाई करना है। ठीक है, तो सबसे पहले आप समझ गए इसे आपको ऑन करना पड़ेगा। अब इसे ऑन करने के बाद जो दूसरा ट्रिक है इसके लिए आपको अपने मोबाइल में एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो उसके लिए आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे, यहाँ पर साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम नाम का यह जो ऐप है इसे डाउनलोड करना है अपने प्ले स्टोर से। ठीक है, रेटिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है इसकी, आप चिंता मत कीजिए। इसे आपको डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करोगे तो इस प्रकार से आपके सामने जो है इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर ये जो 3 डॉट दिया हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग्स देखने को मिलेगा, तो सेटिंग्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दिया हुआ है दोस्तों मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, आप देख सकते हैं, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको 10% से लेके 100% तक दोस्तों बूस्ट देखने को मिलता है। अब कई लोग यहीं पर वीडियो को स्किप करके फटाक से जाएंगे और 100% 90% अपने फ़ोन का जो स्पीकर का बूस्ट है वो कर देंगे। इससे दोस्तों आपके फ़ोन का जो स्पीकर है ये डैमेज हो सकता है, समझ रहे हो। तो ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। यहाँ पर मैक्सिमम बोला गया है कि आप 60% तक सेट कर दीजिए। यहाँ पर देखोगे 60% दिया है, तो इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ठीक है, अब इससे ऊपर भी आप जा सकते हो, लेकिन तब जाना है जब 60% पर भी आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ ना आए तब। ठीक है, अगर 60% पर आपने यहाँ पर सेट कर दिया, सेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कैंसिल करना है। ठीक है, अब यहाँ पर ये सेट हो गया 60% पर। अब आप यहाँ से बैक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये अभी फ़िलहाल 10% पर ही है। ठीक है, यहाँ पर अभी ये 60% नहीं हुआ है। अब आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है, यहीं पर मेन पॉइंट शुरू हो रहा है। ठीक है, अब इससे आपको क्या करना है, इस तरह से बढ़ाना है 30% तक। ठीक है, आप यहाँ पर देख लीजिए, अब 30% तक जब आप इसे करेंगे तो ये ब्लू कलर में है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि कोई भी दिक्कत नहीं है।
30% तक अगर आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाते हैं तो ये समझ लो 300 गुना जो है आपके फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ बढ़ जाता है। अब 30% करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी एक म्यूज़िक प्ले करना है, कोई भी एक वीडियो प्ले करना है, ठीक है, और चेक करना है आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो कितना तेज़ आवाज़ दे रहा है। अगर 30% पर एकदम सही हो गया है आपके फ़ोन का स्पीकर तो आपको इससे आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इन केस मान लीजिए अगर 30% पर भी फ़ोन की स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर एकदम स्लो आ रहा है तो आप इसे क्या करेंगे 40% तक कर देंगे, ठीक है। इस तरह से आपको 40% करना है। लेकिन आप देखेंगे जैसे आप 40% जा रहे हो यहाँ पर ये थोड़ा सा रेड हो रहा है, क्योंकि दोस्तों मैक्सिमम अगर आप 30% तक जाते हैं तो ये ग्रीन लाइन में आता है, लेकिन इससे ऊपर जाते हैं तो ऐसे में ये आपके फ़ोन के स्पीकर के लिए खतरा भी होता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने बोला अगर 30% पर यहाँ पर ठीक हो जाता है आपके फ़ोन का स्पीकर तो इससे ऊपर आपको नहीं जाना है, ठीक है। अगर आप इससे ऊपर जाते हैं तो ऐसे में स्पीकर डैमेज होने का भी खतरा रहता है। तो इसीलिए आपको चेक करना है, यानी कि यहाँ पर डायरेक्टली आपको पूरा इसे फुल नहीं कर देना है। कई लोग क्या करेंगे पूरा फुल कर देंगे, तो ये गलती दोस्तों बिल्कुल भी मतलब आप मत करना, ठीक है। तो आपको मैंने जैसे बताया इसे 30% करना, 30% पर भी आवाज़ ना आए तो इसे 40 करना, उसके बाद 40 से 50 जाएंगे, 45 जाएंगे, ऐसे जाकर दोस्तों आपको चेक करना है। समझ गए कि आपके फ़ोन की स्पीकर का जो आवाज़ है वो बढ़ रहा है या फिर नहीं। तो इसी तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की जो आवाज़ है उसे पूरी तरह से बोल सकते हो वापस ला सकते हो, यानी कि जो आवाज़ आना बंद हो गया था, एकदम ना के बराबर आवाज़ आ रहा था, उसे दोस्तों आप यहाँ से सही कर सकते हैं। समझ गए। तो इस तरह से आपको यहाँ पर स्पीकर की जो आवाज़ है उसे बढ़ाना है। मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, पहले 30% करेंगे, अगर 30% पे सब कुछ ठीक हो गया तो आपको आगे नहीं जाना है। अगर फिर भी नहीं होता है 30% पर तो ऐसे में आप यहाँ पर 40% तक जाएंगे, फिर 50% जाएंगे, इसके आगे फिर जाएंगे। समझ गए, स्टेप बाय स्टेप। तो इसी तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।